सुंदर वन जंगल में बहुत सारी पक्षी एक साथ मिलजुल कर रहते थे। उसी जंगल में एक मोर भी रहता था। इसी जंगल में वह एक ही मोर बचा था। बाकी मोर सब दूसरे जंगलों में चले गए थे। पर उसे यह जंगल बहुत अच्छा लगता था, जिस वजह से वो इसी जंगल में रहता था। और जब बारिश होती तो बारिश में बहुत नाचता। एक दिन की बात है, बहुत तेज बारिश हो रही थी। अरे वह कितना मजा आ रहा है बारिश में। मैं तो चाहता हूँ रोज बारिश हो। बारिश में नाचने का अलग ही मजा है। वहीं दूसरी तरफ बारिश से जंगल के पंछी बहुत ज्यादा परेशान हो चुके थे, क्योंकि हर 15 दिन बाद बहुत तेज बारिश हो जाती थी, जिस वजह से उनके घरों में पानी भर चुका था और वो इस बात से बहुत ज्यादा परेशान थे। और इसी वजह से सभी एक जगह पर इकट्ठा हुए। अरे भाइयों, हमें कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा। यह बारिश तो हर 15 दिन बाद हो जाती है। हमें बादलों से बात करनी चाहिए कि वो इतनी बरसात ना करें, क्योंकि इस तरह से हमारा जंगल नदी में बदल जाएगा। अरे ये सब बादलों का दोष नहीं है, बल्कि इसमें मोर भी शामिल है। अरे वो नाचता है तभी तो पानी बरसता है। अगर वो नाचे नहीं तो पानी भी नहीं बरसेगा। ठीक है, अब मैं मोर को समझाने जा रही हूँ कि वो ज्यादा नाचे ना। अरे ओ बहन, तुम्हारे नाचने की वजह से बादल खुश होते हैं और बहुत बरसते हैं। इसलिए हमारे पूरे जंगल में पानी ही पानी हो गया है और घरों में भी पानी भर गया है। तुम नाचना बंद करो, क्योंकि तुम्हारे नाचने की वजह से ही पानी गिरता है। मुझे तो नाचना बहुत ही पसंद है, मैं तो नाचूंगी ही। और रही बात बादल की, तो वह तो मेरी अच्छे मित्र है। मैं उन्हें भला बरसाने से क्यों मना करूं? वह बरसेंगे और मैं नाचूंगी। मुझे तो जब बारिश होती है तब बड़ा मजा आता है। मैं तो नाचूंगी और हमेशा नाचूंगी। ये सब सुनकर लूसी गुस्सा हो जाती है और वहां से चली जाती है। अरे सुनो दोस्तों, मैंने मोरनी को समझाने की बहुत ही कोशिश की, परंतु वह मेरी एक भी ना सुनी। वह अपना नाचना बंद नहीं करेगी और वह जब जब नाचेगी तब तब बारिश होगी। अब हमें मोरनी को ना समझाकर सीधा बादलों के पास ही जाना पड़ेगा। चलो अब बादलों के पास जाते हैं। बादल भाई, आपके बरसने से हमारे जंगल में सभी जगह पानी ही पानी हो गया है। हमारे घर में भी पानी भर गया है। अब हम किस में रहेंगे? कृपा करके आप बरसना बंद कीजिए। हमें और पानी की जरूरत नहीं है। अरे बरसना तो मेरा काम है, सभी को पानी देना मेरा धर्म है। मैं बरसूंगा, नहीं तो सूखा पड़ जाएगा। मुझे बरसना बहुत अच्छा लगता है। पेड़ पौधों पशु पक्षियों को पानी देना मेरा काम है। मैं तो हमेशा बरसूंगा। तुम यहाँ से चले जाओ। तभी एक दिन बहुत ही जोरों की बारिश होती है। पूरे जंगल में पानी ही पानी हो जाता है। लगातार बारिश होने की वजह से चिड़ियों को बहुत परेशानी होता है। जंगल में पानी भर जाने की वजह से सभी अपने अपने घर में रहते हैं, परंतु उनके घर के अंदर भी पानी भर जाता है। उनको परेशानी होने लगती है। मोर के नाचने की वजह से ही पानी हो गया है। पूरे जंगल में हमारे परेशानी की वजह वह मोर ही है। जब वह मोर इस जंगल से जाएगा तभी बारिश बंद होगी, नहीं तो हम बाढ़ से मर जाएंगे। हमें मोर को निकालना ही होगा इस जंगल से। तभी कालू कौवा गुस्सा होकर मोरनी के पास जाता है। तुम इस जंगल से चले जाओ और यहाँ कभी ना आना। तुम्हारे वजह से हमारे पूरे जंगल में पानी भर गया है और हमारे घरों में भी हमें घर के बाहर रहना पड़ रहा है। तुम्हें नाचने से मना करने पर भी तुमने नाचना बंद न किया। अब तुम इस जंगल से जल्दी चले जाओ, बाकी मोर की तरह। बेचारी मोर उदास होकर उस जंगल से चले जाती है। ना चाहते हुए भी उसे यह जंगल छोड़ना पड़ जाता है। मोरनी के साथ ऐसा करते देख उनके मित्र बादल भी गुस्से से उदास हो जाते हैं और बोलते हैं, इस जंगल के पक्षियों ने अच्छा न किया। मेरी मित्र के साथ मैं अब इस जंगल में कभी ना बरसूंगा और मैं मोरनी के साथ ही यहां से चला जाऊंगा। ये लोग मुझे कितना भी बुला लें, अब मैं लौट के नहीं आऊंगा। इस जंगल में तो बिल्कुल भी नहीं। बादल के नाराज हो जाने के वजह से बारिश नहीं होता है। बहुत ज्यादा धूप बढ़ जाता है और जंगल में महंगाई भी बढ़ जाती है।
पर आने वाले खतरे से सभी पक्षी अनजान रहते हैं। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं। ऐसे ही 1 साल बीत जाता है। जंगल में बारिश ही नहीं होती है। सभी तरफ तालाबों में सूखा पड़ जाता है। पक्षी परेशान हो जाते हैं बारिश न होने की वजह से। 1 साल पहले तुम सभी ने मोर को निकाल दिया था। जब मोर नाचती थी तब बारिश होती थी। अब वही नहीं है तो बारिश कहाँ से होगी, जिसकी वजह से सूखा पड़ गया है। तुम ठीक बोल रही हो बहन। मैं ही था जो बेचारी मोर को इस जंगल से निकाल दिया। यह जंगल तो सभी का है और मैंने बेचारी को निकाला। अब मैं उसको जरूर वापस लाऊंगा और अपने के पर माफी मांगूंगा। कालू कौवा मोरनी से माफी मांगता है। कालू कौवा बहुत ही अपने के पर पछताता है। कालू कौवा के बार बार बोलने पर मोरनी मान जाती है और जंगल चले जाती है। फिर मोरनी नाचती है और उसके नाचने पर बादल फिर से वापस आ जाते हैं और बरसते हैं और नाचते हैं। मोरनी के साथ खुश होकर सारे पक्षी झूम उठते हैं। जंगल में फिर से हरियाली आ जाती है। अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर कीजिए।